अस्सलाम वालेकुम। सर्दियों के मौसम का जैसे ही आगाज़ होता है तो इंसान मुख्तलिफ़ तरह की बीमारियों का शिकार होना शुरू हो जाता है, जिसमें इब्तिदा में छींकें आना, सर्दी लगना, गले में ख़ारिश होना, खांसी आना, नज़ला ज़ुकाम, दमा, नाक का बंद होना, जिस्म का दर्द करना, ये आम से अमराज हैं जो कि सर्दी के मौसम में अक्सर इंसान इसमें मुब्तला हो जाते हैं। इसमें बच्चे, बूढ़े, जवान, मर्द व ख़वातीन सभी शामिल हैं। लिहाजा जैसे ही सर्दी का मौसम शुरू हो तो हमें चाहिए कि हम अपनी इम्यूनिटी की तरफ ख़ुसूसी तवज्जो दें और मौसम के मुताबिक अपनी ग़िज़ा को तब्दील करें। इसके लिए शाम को सोते वक़्त एक पाव दूध को नहायत शदीद गर्म करें और उसमें एक देसी अंडा डालकर उसे फेंट लें और इसे पिएं। इसके साथ साथ एक नुस्ख़ा जो नहायत मुफीद और बेज़ार है, उसके अज्जा आपको पंसार स्टोर से आसानी से मिल सकते हैं, जिसमें मलट्ठी छिली हुई यानी उसका ऊपर से छिलका उतरा हुआ हो 10 ग्राम, हल्दी 10 ग्राम, सौंफ 10 ग्राम, कस्त शीरी 10 ग्राम, सोमा कल्पा 10 ग्राम। इन तमाम अज्जा को आप जितनी मकदार में लेना चाहें, मतलब 10 ग्राम मतलब हम वज़न तमाम चीज़ों को लेना है। इन्हें अच्छी तरह से कूट छान कर ब्रीक कर लें और 1 चम्मच सुबह, दोपहर, शाम मर्ज़ की शिद्दत के हिसाब से, अगर मर्ज़ कम हो तो सिर्फ़ रात को ही 1 चम्मच लें, वरना सुबह, दोपहर, शाम अगर मर्ज़ शदीद हो तो 3 दफ़ा आप ले सकते हैं 1-1 चम्मच। इसके अलावा मर्ज़ की शिद्दत के हिसाब से 1 गिलास गर्म पानी में नमक डालकर दिन में 1 से 3-4 दफ़ा गरारे करें और देसी अंडे का इस्तेमाल रोज़ाना करते रहें। इसके अलावा फ़ज़ाई आलूदगी से महफूज रहने के लिए मास्क का इस्तेमाल करें और नाक को साफ़ करने के लिए 1 किलो पानी में आधी चम्मच नमक डालकर इससे नाक को धोएं और नाक में ऑलिव ऑयल वो लगा के रखें। दिन में 3-4 दफ़ा नाक को साफ़ करें। इस तरह से आप सर्दियों में इन अमराज से महफूज रह सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको खालिस शहद मिल सके तो गर्म पानी में 1 गिलास गर्म पानी में इतना शहद डालें कि वो मीठा हो जाए, तो इसे भी आप दिन में 3 दफ़ा पी सकते हैं, जिससे आपको नहायत बेहतरीन रिज़ल्ट मिलेंगे। इसके अलावा ऐसी मछली जो कि फार्मी ना हो, उसका इस्तेमाल भी, उसकी यखनी बनाकर काली मिर्चें डालकर वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये आपके लिए बेहतरीन